अभी होता ही वो है जो इमरजेंसी का इंतजार करे। हर काम हर आदमी के लिए नहीं होता। सबसे कम में कितने में होता है धंधा? सबसे कम। हर आदमी ऐसा क्यों नहीं सोचता कि अगर तुम कमा सकते हो तो मैं भी कमा सकता हूं, अगर आप ले सकते मैं भी ले सकता हूं? हर आदमी क्यों नहीं सोचता? आदमी खुश क्यों है? क्योंकि उसके अगल बगल में सब एक ही जैसे हैं। अब यहां एक बात लिखी हुई है, आप सब इस आदमी को जानते हैं क्योंकि थॉमस अल्वा एडिसन की कहानी सब लोग जानते हैं। 10,000 बार इस आदमी ने ट्राई किया बल्ब बनाने का, 10,000 बार।